नमस्कार, मैं हूं जटाशंकर सिंह। आइए देखते हैं मेट्रो इंडिया न्यूज, हर खबर पर खास नजर। It's a fantastic occasion that Cavalry, my friend Rohit's place, is completing 2 years. He had a place called Rumor before. We were associated with him from that time. And now this is a fantastic place called Cavalry. As the name suggests and the emblem suggests, this horse. Yeah. ये इतने horse power के साथ चलने वाला है और चल रहा है कि किसी के हाथ में नहीं आएगा, पकड़ में नहीं आएगा. Because it's a fantastic 8,000 square feet area, which is, I think, rarely any club has such a huge place. And beautiful music, beautiful food, and fantastic crowd with lovely ambience. So I wish Rohit a very, very good luck for future endeavors. And as I said, I think, Pawai ka jab bhi naam aata hai, toh Cavalry is the first place to be here. And it's all, basically it's loved by everyone, the corporates, the family people, the usual youth. So it's a lovely place for everybody, be it in the mornings or the evenings. Cavalry is a place for you to be, and it makes your time wonderful. So all the best, all in all, a fantastic place. आप जरूर आइए, अगर नहीं आए तो बी देयर टू एक्सपीरियंस द फैंटास्टिक वाइब ऑफ कैवलरी, एंड दिस वाइब विल डेफिनेटली टेक रोहित लॉन्ग लॉन्ग वे. थैंक यू सो मच. बहुत अच्छा लगा सर आए करके, सर की दोस्ती, जैसे सर ने बताया कि रूमर्स से है पहले से, एक भाई जैसा रिलेशन है. मिलना तो रोज होता नहीं है, बट कभी कभी व्हाट्सएप भी हो जाता है हमारा. भाग दौड़ की दुनिया में जनरली ऐसे होता है कि वी आर कनेक्टेड ओवर फेसबुक, ओवर द व्हाट्सएप. बट हमेशा कहते हैं कि भले ही फ़ोन का रिश्ता है, लेकिन वो रिश्ता कोई कम नहीं होता, ऐसा मुझे लगता है. मैं चाहूँगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेशन टू कैवलरी लॉन्च. इट्स बीन 2 years एंड इट्स द मोस्ट हैपनिंग प्लेस इन पवई. आई बीन टू मैनी प्लेसेस इन बॉम्बे, इन एंड आउट इन बॉम्बे, बट अपार्ट फ्रॉम, ही इज माई फ्रेंड, बट अपार्ट फ्रॉम दैट, I feel Cavalry is the most happy place in terms of food, in terms of the crowd, and the service they provide, you know. And Cavalry has the capacity of, you know, 600 to 700 people at the same time. And the music, and the music, how they starts and how they ends, it's been a pleasure being here, you know. And I just enjoy a lot being here, and I love the music, I love the food and the wine. Cavalry is the most happening place in Mumbai, not only in the central suburbs, all over Mumbai. And Rohit, being a friend, it's an added bonus for us. 2 years ho gaye hain is jagah ko, and I have been like numerous times over here. I think there is no other pub which is better than this. And then I just congratulate thank you for coming for this achievement, and I hope and you know, wish him all the best in future. And he keeps growing like this. Thank you to bigger and better places. Main actually Cavalry for the first time main yahan aaya hu, lekin बस जगह देखा मैंने. द प्लेस इज सो गुड, आई थिंक दिस इज द वन ऑफ द बेस्ट प्लेस यू कैन फाइंड इन द एंटायर पवई रीजन. एंड आई एम रियली रियली हैप्पी एंड कॉन्ग्रेचुलेशंस फॉर योर सेकंड एनिवर्सरी. आई एम श्योर, एंड आई एम आल्सो लुकिंग फॉरवर्ड टू कम हियर एंड सिंग अलोंग फॉर यू गाइस. लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. यार अभी तो सोचा नहीं है कुछ दिमाग में, जो भी मन किया, जहाँ जैसा फील आया वैसे वैसे टाइप के गाने गाऊंगा मैं. Which one should it be? Your favorite. I'm confused. Okay, I'll sing the friendship song for you. मेरे दिल की ये दुआ है कभी दूर तू न जाए, तेरे बिना हो जीना वो दिन कभी न आए, यारा तेरी यारी
को मैंने तो खुदा माना याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच मुझे मेरी आवाज ही बहुत खराब है यहाँ से कॉन्ग्रेचुलेशन थैंक यू I have been visiting this place since a long time yeah and especially congratulations to you guys yeah for completing thank you sir such a lovely year aur logon ko entertain kiya yahan pe hum log aake jab thak jate hain uske baad ek party to chahiye rehta hai relax karne ke liye so the best place to hang out with your friends and party karne ke liye so guys congratulations once again and thank you so much aur bahut sare wishes yeah okay ma'am aap kuch kehna chahenge na हाँ मुझे पार्टीज पसंद है एंड मैं आप पहली बार विजिट कर रही हूँ एंड कॉन्ग्रेचुलेशन फॉर द एनिवर्सरी एंड यस अंदर जाके इन्जॉयमेंट ऑलरेडी आपने सॉन्ग बहुत ही लोगों को पसंद किया गया है जो ऑलरेडी हाँ थैंक यू फॉर लविंग दिस सॉन्ग और वैसे वो मेरा सॉन्ग नहीं है बट जस्ट प्लेइंग अ पार्ट इन दैट सॉन्ग सो या थैंक यू सो मच फॉर ऑल द लव राइट नाउ वी आर वर्किंग फॉर समथिंग एंड बाकी तो मैं इंस्टा पे अपडेट करते रहता हूँ और बर्थडे के बाद मैं सब चीज़ें रिवील करूँगा 4 जनवरी को मेरा बर्थडे है उसके बाद आई विल बी ऑफिशियली रिवीलिंग एवरीथिंग कि क्या क्या काम हम लोग ने कम्प्लीट किया नवंबर और दिसंबर मंथ में और इंशाल्लाह वेट फॉर इट या यार हम लोग में से कोई तो आई गेस पीता नहीं है तो हम लोग पार्टीज जाते हैं सिर्फ डांस करने के लिए और मेरा फेवरेट रेडबुल मेरे को बहुत इजीली मिल जाता है तो फिर इसके लिए सर के बारे में ही इज़ वेरी डाउन टू अर्थ या एक्चुअली एंड मैं इनसे आज सेकेंड टाइम मिल रहा हूँ एंड थर्ड टाइम दो हम लोग पार्टीज में ही मिले एंड देन जो हिसाब से सर ग्रीट करते हैं और उनका पूरा ध्यान रहता है कि मेरे प्लेस पे कैसा काम हो रहा है क्या हो रहा है कस्टमर सर्विस एंड ऑल एवरीथिंग सो इट्स रियली लवली मीटिंग यू अगेन एंड थैंक यू सो मच फॉर एवरीथिंग इंशाल्लाह या आई एम प्लानिंग टू मेक अ वरुण भाई से और सर से वो भी बात करना है कि इंशाल्लाह विल बी प्लानिंग समथिंग ओवर हियर इटसेल्फ I'd like to congratulate Cavalry for completing 2 years and they've decorated it amazing and the club is amazing so yeah please show some love okay after hectic shoot modeling in the cake kaisa tha pub mein aapka matlab relaxing karte hain kya kehna see being modeling as a profession no it's not hectic I love it okay maybe shoot up for a day for 2 days 3 days it's not hectic at all I love it every part of it and partying yeah definitely it's a perk comes with modeling and we meet friends we have fun we get together so yeah it goes hand in hand sir aap kuch kehna chahenge ma'am ne apna kimti sabhe lekar nikala aap bole sir aap kuch bole aapke pub ke bare mein thoda kuch bataiye sir ye 8000 square feet hai और एक टाइम पे यहाँ पे 600 to 700 पीपल्स आ सकते हैं इट्स अ मल्टी क्यूजन रेस्टोरेंट और सेंट्रल में ये बहुत ही अच्छा चल रहा है मतलब 2 साल हो चुके हैं और बहुत सारे सेलेब्स क्राउड भी आपको यहाँ पे दिखेंगे जैसे ये लोग दिख रहे हैं ओके आई लव द एम्बियंस ओके डेकोरेट वेरी वेल एंड वी आर हैविंग ग्रेट फन इनसाइड गुड म्यूजिक गुड फूड गुड अल्कोहल एंड एवरीथिंग इज गुड So is it your first time in Cavalry? Not now. We have so what been... is the best part of Cavalry then? See, we like the music here. Yeah. The music is it's amazing, good. Amazing. Yeah. Yeah, it's good. Yeah, we dance and chill with friends and all. So it's a good place to come and chill out with please your friends. Please do come, show love and please keep spreading the word. टीम एक्चुअली इन्होंने 2 साल कंप्लीट कर लिया है आई एम सो हैप्पी कि इन्होंने मुझे इनवाइट किया और हम यहाँ पे इतनी हैपनिंग जगह पे आ रहे हैं एंड फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहली चीज़ कि
कभी भी एक हिंदुस्तानी में कभी भी आप किसी भी क्लब में जाते हो, सो आई ऑलवेज मिस की कोई बॉलीवुड कोई तो ठुमका या कोई तो वैसा वैसा कोई सॉन्ग होना चाहिए. सो यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि ये बॉलीवुड भी यहाँ पे चल रहा है, तो इट्स सो अमेजिंग. सो आई एम वेरी हैप्पी. सर के लिए सर ऊपर से नीचे तक पूरे खास है, आप देख सकते हैं और क्या ग्लो कर रहे हैं, फुल ब्लैक में एकदम यू नो. कितना धमाल होने वाला है आज इयर्स की एनिवर्सरी, कितना कुछ धमाल होने वाला है, कितने क्या पे बड़े सी सी हम लोग ऑलवेज धमाल यहाँ पे करते हैं. सो आज कुछ एक्स्ट्रा धमाल करने वाले हैं हम लोग. क्या करने वाले हैं आज? सब सेलेब्स सब डांस करने वाले हैं आज, फुल पार्टी होने वाली है. साथ में आप भी डांस करने वाले हैं राइट? और कौन से सॉन्ग पे? अभी वो जो सलमान का आ गया मुन्ना बदनाम हो गया बस, अभी सलमान सर के गाने पे अभी हम लोग मुन्ना बदनाम करने वाले हैं आज पूरी रात. Which one? Which is your favorite song to dance on? See, frankly speaking, I'll tell you, I love Munni Badnaam and Sheila Ki Jawani. So I'm typically choli ke piche kya hai, choli ke niche kya hai. So I'm like very filmy. So mere ko raita flav type ka jaisa ek song hota hai, waise song acha lagta hai. I don't like ki ekdam se bas aaya aur chala gaya, waisa nahi. Jo purane song hote the like Madhuri ji ke aur you know, in fact Salman Khan ke bhi aap song dekhenge to it's so amazing, like itne romantic song hote थे. तो वैसे सॉन्ग बहुत अच्छा लगता है और ऑलवेज क्लब में ऐसा सॉन्ग बजे तो कहते ना मजा, मतलब पूरा पैसा वसूल. सो गाइस फेवरेट डायलॉग इज टिपिकल बॉलीवुड डायलॉग्स, आपको बहुत फेवरेट होते हैं? मैंने एक चुटकी सिंदूर की कीमत ठीक है जानो रमेश बाबू. दो है जानो रमेश बाबू. जो फेवरेट स्टेप वन स्टेप दैट यू ऑलवेज डू. सो मेरे साथ इनको भी करना होगा क्या? रेडी ऋषि? या रेडी. हाँ ऋषि यू आल्सो कम ना प्लीज. सी ऋषि की सबसे अच्छी चीज़ है कि मेरे को इनके बाल बहुत ही अच्छे लग रहे हैं और मैं चाहती हूँ कि काश ऐसे बाल मेरे भी हो जाए और मैं कुछ ऐसा करूँ कि ये बाल मेरे पास आ जाए. सो वी कैन एक्सचेंज आफ्टर दैट राइट? सो हम लोग क्या करें, क्या करने वाले लेकिन गाने नहीं बज रहे, अंदर जाके पार्टी करते हैं. रोहित जो अभी बहुत अच्छा इंटरव्यू देके चले गए अंदर, बट या सो लेट मी स्टार्ट विद माय नेम. मेरा नाम लवीना टंडन है और मैं एक अभिनेत्री हूँ, एक्ट्रेस हूँ. सो यस थैंक यू सो मच. या फिर भी बहुत लोग पूछते हैं मैम आपको अभी अंदर किसने बोला, मैम आपको हमने जमाई राजा में देखा था. सो आई सेड मैंने जमाई राजा किया ही नहीं है, मैंने डोरा किया है. सो या इंट्रोडक्शन हमेशा देना चाहिए. बट थैंक यू फॉर कमिंग. और कैसा लग रहा है कैवलरी के बारे में? अच्छी अच्छी चीज़ें बोले हैं. यस डेफिनेटली मैं झूठ नहीं बोलूँगी, मैं फर्स्ट टाइम आई हूँ क्योंकि आपने इसके पहले कभी मुझे बुलाया नहीं. बट मैं अंदर लाइक मैं आते ही मैं अंदर गई. सो द म्यूज़िक इज़ वेरी नाइस, इट्स वेरी इन. जो एक्चुअली आजकल के सॉन्ग्स हैं पुराने गाने नहीं बजा रहे, सो दैट्स अ गुड थिंग. म्यूज़िक टेस्ट हैज़ टू बी वेरी इंपॉर्टेंट एंड द एम्बियंस इज़ वेरी गुड. जितना मैं देख पाई लाइटिंग और सीटिंग ये सब बहुत बढ़िया है. जिनको नहीं नाचना उनके लिए जगह है बैठने के लिए और जिन्हें नाचना है डेफिनेटली डांस फ्लोर बहुत अच्छा है. अब एक चीज़ है जो मैं देखना चाहती हूँ वो है खाना. सो उसका मैं फीडबैक आपको बाद में दूँगी. आपके 25th और 31st का इनविटेशन अभी दे रहे हो न्यू ईयर प्लान्स और क्रिसमस के लिए. ओके थैंक यू. So I think I'll wish all the best to everybody who's associated with the team and the club, and I think you all should come once and have this experience. Thank you. क्या कहना चाहोगे आज इस क्लब में आए हो? अकेले मैम नहीं आज तब बोलेंगे इस क्लब के बारे में. कैवलरी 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 जैसे कि नाम है, इट्स वेरी इनोवेटिव और बहुत अच्छा खूबसूरत नाम है कैवलरी. एंड थैंक्स टू रोहित सर दैट वरुण आल्सो दैट इन्होंने हमें यहाँ पर इन्वाइट किया. एंड इट्स सच अ ब्यूटीफुल एंड ऑसम क्लब. आई लव द ऑल डेकोरेशन, एवरीथिंग. आई लाइक इट सीरियसली. स्पेशली इट्स वेरी मैनेजमेंट. देखिए स्टाफ ऑफकोर्स बहुत अच्छा है, जो अभी तक तो हमें फील हुआ वो तो बहुत अच्छा है और आगे मुझे लगता है बहुत अच्छा ही होगा ऑफकोर्स. देखिए जहाँ क्रेजी फोर हो, ईशानन प्रीति हो, तो मतलब धमाल तो देखो वहाँ होना बाकी है ही. अभी कुछ धमाल हो चुका है और कुछ धमाल होना बाकी है अभी. आज का दिन बहुत ही ब्यूटीफुल और अमेजिंग है बिकॉज आई फ्रॉम द बॉटम ऑफ माई हार्ट आई कंग्रेचुलेट रोहित
for completing successfully 2 years of this Cavalry the Lounge. Wow. Aur bahut hi pyara, because this particular area, I think the central side, this has an amazing party place. और यहाँ पर कुछ ऐसा सस्टेन करके सेकेंड ईयर कम्प्लीट करना, दैट्स अ बिग अचीव. या एग्जैक्टली. एंड आई विश हिम ऑल द लक टू कम अप विद सच काइंड ऑफ लाउंज एंड हैपनिंग प्लेस बहुत सारी बार. एंड वरुण फॉर ऑर्गेनाइजिंग दिस अमेजिंग आउट ऑफ द बॉक्स. एंड आई हैव कम टू विश संतोषी एंड द एंटायर टीम, बिकॉज ये एक बहुत ही हैप्पी प्लेस है, पार्टी प्लेस है. तो आई विश देम ऑल द बेस्ट एंड कॉन्ग्रेचुलेशंस फर्स्ट ऑफ ऑल. एंड ऑफकोर्स दिस प्लेस लुक्स क्वाइट नाइस एंड इट लुक्स क्वाइट अमेजिंग. तो अभी मुझे अंदर जाना बाकी है, तो अंदर जाके जब बाहर आऊँगी तब पता चलेगा कैसी. बट आई एम श्योर इट्स वेरी नाइस. सर हम तो जाते हैं 10 साल चले, 20 साल चले, हमारी शुभकामी चलता रहे. संतोष भाई हमारे साथ रहे बस हर साल, एक से दो बने, दो से तीन, तीन से पाँच. सर आप क्या कहना चाहेंगे? गौरव का फीडबैक. मैं सबसे पहले कंग्रेचुलेट करना चाहूँगा एंड दिस इज द सेकेंड ईयर, सो डेफिनेटली वी शुड डू सम मोर इयर्स ऑन दिस. Second, third year, fifth year, they should continue be having grand parties and in fact, और बाकी के और खोले और क्या था. Because otherwise I'm a pretty lazy person who doesn't step away from Andheri because I live there. So since I know how Cavalry is, I remember the parties I've had here, I came. So, yeah. Ambience, you can't miss the ambience. It's really classy. It's like when you need to party, just come. And congratulations to both of them for the anniversary. और ये मेरा वन ऑफ द फेवरेट क्लब्स एंड पार्टी डेस्टिनेशन. आई लव टू कम हियर एंड पवई में इतना रॉकिंग क्लब होना, इट्स यू नो हमारे लिए खुशकिस्मती है सबके लिए. सो वेरी हैप्पी टू बी हियर एंड दे आर वंडरफुल पीपल एंड हैप्पी टू जॉइन यू. व्हाट इज द बेस्ट पार्ट अबाउट कैवेलरी? I think it's everything is perfect. It's got a blend of everything. I love the way it's made. I love the service here and I especially love the food. If you ever try eating inside, the food is amazing. What's your favorite dish? I love the cheese garlic bread here. Cheese lover. Sir, आपके अंदाज में थोड़ा सा कुछ हो जाए flavoring लिए. दो लाइन के. हाँ. दो लाइन के. Fruity वाली song. हाँ. बस song बोल रहा है. पंजाबी song के साथ हो जाए. पंजाबी song के साथ हो जाए. मैनू तू क्यूटी लगती है, पंग दी बूटी लगती है, दिल करदा पीजा तेनू, मैंगो दी फ्रूटी लगती है. Thank you. I would like to congratulate my brother Rohit Hegde and to the entire team of Cavalry Lounge. I mean, it's a wonderful news. You have completed your 2 years and he is such a fabulous guy. The club is so amazing. मैंने तो एक गाना भी शूट किया है यहाँ पे, नाच न चनिया, जिसका आज प्रीमियर भी होगा यहाँ पर. And bro, congratulations to you. नाच न चनिया. Just naach nachaniya, naach nachaniya, just naach nachaniya. Baaki andar sunayenge. The song is going really good. It's already 1 million+ in 1 week, and it's being very very popular on TikTok. So the response is excellent, and main puri country ka tour kar raha hu us gaane ko leke. सर बहुत खुशी है. मैं वही अभी मैंने मतलब मेरे दोस्त से भी मैं वही डिस्कस कर रहा था. 2009 में मैंने मैनेजमेंट कंप्लीट की थी, होटल मैनेजमेंट, जो प्रैक्टिकल नॉलेज थी. और यहाँ पे जो आने के बाद जो थियरी नॉलेज जो हम लोग बनाने के बाद पता चलता है, वो प्रैक्टिकल नॉलेज में कहीं पढ़ा ही नहीं था मैंने. जो जो डिफिकल्टी जो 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 चीज़ें हैं उसको टैकल करते करते आए हम लोग. जैसे 365 डेज 365 न्यू प्रॉब्लम्स है होटल इंडस्ट्री में. हर दिन एक नया प्रॉब्लम और वो उसको हम लोग कैसे टैकल करते हैं वो देखते हैं. बाकी और ऋषि बोलिए बोलिए. दो साल हो चुका है कंप्लीट. दो साल में ये तो बिजनेस है, बाहर से जो लोग आते हैं रेस्टोरेंट में या क्लब में उनके लिए तो पार्टी प्लेस है, उनके लिए मेमोरी है, वो
एक रात या एक वीकेंड की बात होती है, बट जैसे ये लोग हैं इनके लिए ये बिजनेस है, इनके घर का है ये, सो दे कीप इट ऐसे कि हमारा बिजनेस हमेशा बढ़ता रहे। दो साल में अगर आप खुद ही किसी को भी पूछेंगे पवई में कहाँ जाना है, आप कोई भी टॉप रेटेड साइट पे जाएंगे, ब्लॉगर्स की साइट पे जाएंगे, तो कैवलरी सबसे पहले पॉपअप होता है। इतनी बड़ी जगह मैंने नहीं देखी पवई में कहीं पर, जो एक क्लब है जहाँ पर हर एज का क्राउड आता है, फ्रॉम कॉर्पोरेट टू फैमिली टू द यूथ। तो बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है कि इनके ऐसे लोग हैं जो पवई को बड़ा करके पार्टी करवा रहे हैं सबको। सर आप कुछ बताना चाहेंगे, मतलब दो साल यहाँ पर के सर आप पवई का एक्सपीरियंस थोड़ा हो? अच्छा एक्सपीरियंस रहा सर, यहाँ पे मतलब मिक्स क्राउड मिला, कॉर्पोरेट क्राउड ज़्यादा है यहाँ पर, तो वो लोग नॉर्मली जैसे मतलब उनका कॉर्पोरेट का जो एक्टिव शेड्यूल होता है वो सब क्लियर करके फिर वो लोग रात को यहाँ पे ही पार्टी करने आते हैं, और फैमिली भी आती है, बट फैमिली का प्रॉब्लम ऐसा है कि हम लोग का क्लब है तो बच्चे अलाउड्स नहीं है, बट ज़्यादा करके जो भी फैमिली है वो कपल्स में आते हैं। जैसे जीतू भाई है, जीतू भाई वो दुबई में रहते हैं, दुबई वर्ल्ड कैपिटल है पार्टी के लिए, तो ये वहाँ से यहाँ पर आते हैं पार्टी करने ऑलमोस्ट एवरी मंथ, बाकी लोगों को लेके आते हैं, तो इन्हें पता होता है कि दुबई का पार्टी कल्चर और यहाँ का पार्टी कल्चर कैसे होता है। तो वो पार्टी के बारे में ज़्यादा पूछ रहे हैं तो हमारे मिस्टर मनोज बताइए। देखो मुंबई का मुझे नॉलेज नहीं है, पर दुबई में हम पार्टी बॉय हैं, यहाँ जो पार्टी करते हैं खाली कवाली के अंदर और कहीं भी, कवाली के अंदर करते हैं और कहीं भी। रोहित सर मैंने देखा कि आपका वेलकम, आपका स्टाफ और मैनेजमेंट बहुत अच्छा वर्क कर रहा है, तो कैसे तैयार है, क्या स्टाफ के बारे में क्या कहना चाहिए? सर ये इंडस्ट्री में मैं तो बोलूँगा अगर टिकना है तो स्टाफ पावर ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको प्रॉपर स्टाफ मिलेंगे तो आप आगे बढ़ सकते हो, अकेला आदमी कुछ नहीं करता, ये पूरी स्टाफ की मेहनत है। सर क्रिसमस और 31st की तैयारी तो जोरों में चल रहे हैं, क्रिसमस में हम लोग स्नो वाइट नाइट ये कर रहे हैं, हम लोग 24 और 25 को, 31st को हम लोग मैस्करेड नाइट कर रहे हैं। सो थीम पार्टी ज़्यादा चलती है इसलिए थीम्स लाए हैं। वरुण थोड़ा थीम के बारे में अगर हमने अभी जस्ट होम पार्टी किया है, नियॉन पार्टी किया है, हैलोवीन किया है, पिलो फाइट पार्टी किया है, ओल्ड स्कूल पार्टी किया है, कि हम कंटिन्यू न्यू थीम्स मतलब क्राउड को देते जा रहे हैं, उससे ज़्यादातर क्राउड अट्रैक्ट हो रहा है हम लोग के क्लब की। आई थिंक अपार्ट फ्रॉम द म्यूजिक द पार्टी द जो हॉस्पिटैलिटी आपको अंदर मिलती है, एक स्टाफ का बिहेवियर होता है जो आपको वार्म फील कराता है फ्रॉम द मोमेंट यू कम टू द गेट एग्जिट तक। आप देखते हैं जब क्लब्स बंद होते हैं तो बाउंसर कभी कभी रूड हो जाते हैं, स्टाफ बोलता है बाहर जाइए, जो किसी को पसंद नहीं आता। हमारे यहाँ एंट्री से लेके एग्जिट तक काफ़ी पोलाइटनेस होती है, वार्म वेलकमिंग बहुत फील होता है, और हमारे साथ जो टीम है डीजेज की, इनहाउस डीजेज और गेस्ट डीजेज भी आते हैं, सो म्यूजिक इज द बेस्ट पार्ट। हम लोग ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये वाला म्यूजिक बनाएंगे, सब टाइप का म्यूजिक बचता है, बट व्हाट आई पर्सनली फील अबाउट कैवलरी इज के इतनी वार्म्थ और वेलकमिंग मुझे कोई और क्लब में मुंबई में नहीं मिली। सर मैं सबको थैंक यू बोलना चाहूँगा उसके लिए, और आज जो सक्सेसफुल पार्टी में आए हैं मेरी नहीं है, जो भी कैवलरी से जुड़े हुए हैं, जो मेरे स्टाफ है, मेरे दोस्त हैं, मेरी जो फैमिली है, वो सबके लिए है। बस यही चाहूँगा कि ऐसा मतलब ये जो थैंक्स है ये मिलता ही रहे, और इसके साथ ही हम लोग 2020 में एक दूसरा आउटलेट ओपन करें कैवलरी का। सर अभी मुंबई में तो है, बट अभी हम लोग सोच रहे हैं इंटरनेशनल भी ओपन करने के लिए, फर्स्ट हमने दुबई सोचा है।